हेलो एंड वेलकम बैक टू बुद्धा फार्म्स गाइस। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए जो जर्मन शेफर्ड का पपी लेके आऊँ वो होने वाला है फ्री एडॉप्शन में। गाइस मैं आपको इस पपी के बारे में सारी डिटेल्स बताने वाला हूँ और साथ में ये भी बताने वाला हूँ कि आप इसे अडॉप्ट कैसे कर सकते हैं। सो अगर आपका भी एक ड्रीम है कि इस पप की तरह एक ब्यूटीफुल सा पप आप भी अडॉप्ट करें तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि इस पप की तरह और भी काफ़ी सारे पप्स मैं आगे लेके आने वाला हूँ फ्री एडॉप्शन में। सो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस पप की ब्रीड के बारे में। सो ये पप जर्मन शेफर्ड डॉग ब्रीड का पप है एंड ये सिंगल कोट में। गाइस फिलहाल तो मेरे पास इस पप के मदर फादर की कोई भी डिटेल्स अवेलेबल नहीं है आप लोगों को बताने के लिए, बट बिलीव मी गाइस ये पप बड़े होके बहुत ही ब्यूटीफुल दिखने वाला है। एंड जैसा कि आप देख सकते हैं ये प्योर ब्रीड जर्मन शेफर्ड का पप है। गाइस वैसे मैं आपको बताऊं तो ये एक फीमेल पप है एंड इसकी एज अराउंड 40 to 45 डेज के आसपास की है। गाइस ये पपी अवेलेबल है फ्री एडॉप्शन के लिए और तो और इसके लिए आपको कोई डिलीवरी चार्जेस भी नहीं देने होंगे। सो अगर आप चाहते हैं इस पपी को अडॉप्ट करना तो आपको इसके लिए एक कंडीशन फॉलो करनी होगी एंड वो कंडीशन ये है कि आपको इसको वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करनी होगी जो कि इसकी ज़रूरत की है, जैसे कि टाइम, केयर एंड बाकी सारी चीज़ें। अगर आप इन सारी चीज़ों की गारंटी दे सकते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा। सो आप व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट करके इस पप को अडॉप्ट कर सकते हैं। गाइस आई होप आपको ये वीडियो एंड पप दोनों ही पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से करना एंड हमारे पास और भी पपीज़ एंड डॉग्स अवेलेबल है अडॉप्शन के लिए, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पे रख सकते हैं। तो ऐसा करने से न्यू वीडियो आपको 1 by 1 मिलती जाएगी। सो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द एक और अमेजिंग वीडियो के साथ। सो तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, बी सेफ एंड कीप योर फैमिली सेफ।